हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप लोग के साथ काढ़ा बनाने की विधि शेयर करने जा रही हूँ, जो आपको वायरल बुखार, सर्दी जुकाम से बचाता है। इसे हम आसानी से बना सकते हैं। यह हमारे लिए बहुत यूजफुल है। हमें 4 कप काढ़ा बनाने के लिए 4 गिलोय के पत्ते, 10 तुलसी के पत्ते, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 16 गोल मिर्च, 1 इंच साइज के छोटे टुकड़े दालचीनी, 6 लौंग, 1 टीस्पून जवाइन, 1/4 टीस्पून हल्दी। अब हम एक सॉसपैन में 6 कप पानी ले लेते हैं और उसको मीडियम फ्लेम पे गर्म होने के लिए रख देते हैं। जवाइन और हल्दी को छोड़कर बाकी सभी चीज़ों को अदरक कूटने वाले में डालकर कूट लेते हैं। धीरे धीरे करके सबको कूट लिया। हमारा कूट चुका है। अब हम इसे ओखली में से निकाल कर रख देते हैं। हमारा पानी भी मीडियम फ्लेम पे गर्म हो चुका है। कूटे हुए सभी सामग्री को मैं इसमें डाल देती हूँ। जवाइन भी डाल दिया और हल्दी को भी डाल दिया। अब इसमें हम एक उबाल आने का इंतज़ार करेंगे। इस काढ़े को हम जब तक पकाएंगे जब तक इसकी क्वांटिटी हाफ ना हो जाए। 6 कप से ये 3 कप हो जाएगा, तब तक हमें इसको पकाना है। अब इसमें उबाल आ गया है। अब हम फ्लेम को लो कर देते हैं और इसको लो फ्लेम पे ही उबलने देते हैं। लो फ्लेम पे करके इसको 5 मिनट के लिए ढक देते हैं। इसको 5 मिनट बाद खोल के देखते हैं। इसकी क्वांटिटी पहले से कम हो गई है और ये लो फ्लेम पे ही उबल रहा है। इसको 2 मिनट के लिए फिर से ढक के छोड़ देंगे। 2 मिनट बाद फिर से चेक करते हैं। अब इसकी क्वांटिटी आधी नहीं हुई है, इसे अभी और पकने देंगे। इसको जब तक पकाना है जब तक इसकी क्वांटिटी आधी ना हो जाए। लो फ्लेम पे इसे फिर से ढक के छोड़ देते हैं। फिर 3 मिनट बाद मैंने इसको खोल के देखा। अब हमारा काढ़ा बिल्कुल तैयार हो चुका है। इसकी क्वांटिटी हाफ हो गई है। अब हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक डाल देते हैं। उसके बाद 1 मिनट के लिए और पकने देते हैं। अब हम फ्लेम को बंद करते हैं। हमारा काढ़ा बिल्कुल रेडी हो गया है। अब हम इस काढ़े को 4 कप में बराबर मात्रा में छान लेते हैं।
हमने इस काढ़े को 4 कप में छान लिया। अब इसमें शुद्ध देसी घी डालेंगे। अगर गाय की मलाई का घी हो तो और ज़्यादा अच्छा हो, क्योंकि गाय का घी हमारे लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है और इस काढ़े में अगर डल जाता है तो ये काढ़ा और फ़ायदेमंद हो जाता है। जो हमारे गले में कफ की प्रॉब्लम को होने नहीं देता है, इससे हमारे कफ इजीली गले से बाहर आ जाता है और हमारे गले में कफ जम नहीं पाता है। इस समय कोविड-19 का समय चल रहा है। ये काढ़ा हमें वायरल बुखार, सर्दी जुखाम से बचाता है। ये बड़े छोटे सभी पी सकते हैं। ये काढ़ा हमें डेली दिन में 2 बार पीना चाहिए, जिससे हम वायरल बुखार, सर्दी जुखाम से बचे रहेंगे। इस काढ़े का टेस्ट थोड़ा कड़वा होता है। अगर आप चाहें तो इसमें गुड़ भी डाल सकते हैं। आप इस काढ़े को अपने घर में बनाएं और डेली दिन में 2 बार पिएं। ये घर के सभी मेंबर के लिए फ़ायदेमंद है। यह काढ़ा बच्चे और बड़े सभी पी सकते हैं। 1 कप काढ़ा आपके लिए। मेरा यह वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और प्यारे प्यारे कमेंट करके मुझे बताइएगा यह काढ़ा कैसा लगा। मिलती हूँ नेक्स्ट अच्छे से ब्लॉग में। तब तक के लिए बाय बाय एवरीवन।